आपने एस्ट्रोनॉट को तो जीरो ग्रेविटी में रहते हुए देखा होगा, लेकिन क्या हो इन्हीं जानवरों को जीरो ग्रेविटी में छोड़ा जाए। इसी एक्सपेरिमेंट को कई सारे साइंटिस्टों ने किया था। सबसे पहले आते हैं कैट्स को। जब जीरो ग्रेविटी में छोड़ा गया तो ये अपने हाथ पैर को काफी तेज से झटकने लगी और कुछ देर बाद तो ये रुक सी गई थी। नेक्स्ट आता है फ्रॉग को। जब जीरो ग्रेविटी में छोड़ा गया तो ये काफी तेज फुदकने की कोशिश कर रहा था, लेकिन इसके पैर नीचे टिक ही नहीं रहे। नेक्स्ट है चूहे। जब चूहों को जीरो ग्रेविटी में छोड़ा गया तो ये लोग तो खुद ही अपना खेल बनाने लगे और गोल गोल घूमने लगे एक जाली में। नेक्स्ट है अपना डॉगिश भाई। जब इसे जीरो ग्रेविटी में छोड़ा गया तो ये बिल्कुल चिल हो गया, जैसे कि इसे कुछ फर्क ही नहीं पड़ रहा और आराम से मून वॉक कर रहा था।